आपके बुलेट के इंजन में भी टन टन की आवाज़ है। ये साउंड इसके इंजन के हाइड्रोलिक पंप की हो सकती है। ये है हाइड्रोलिक पंप जो कि यूसी इंजन में रहता है। ये रॉयल एनफील्ड की जेन्युइन आती है जो हमारे शॉप पर आपको मिल जाएगी 800 पर पीस के हिसाब से। ये जो कोई खास महंगा नहीं है। ये जो ऑयल के प्रेशर की कमी की वजह से ख़राब हो जाती है बुलेट के इंजन में, जिससे इंजन टन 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 की आवाज़ आने लगती है जो कि बहुत परेशान करती है, इरिटेटिंग लगती है एकदम साउंड। आपके भी बुलेट में अगर इसकी साउंड है, इसको आप ठीक कराना चाहते हो तो लेके चले हमारे शॉप पर पूरा बुलेट पे। और इसको मेंटेन रखने का यही तरीका है कि समय समय पे मोबिल आप चेक करवाते रहें, इसकी टाइम से शेड्यूल से सर्विस करवाएं ताकि इंजन में किसी प्रकार कोई दिक्कत ना हो। आपका इंजन का लास्टिंग बहुत ही लंबा है। ऐसे भी कोई भी काम कराने के लिए विजिट करें मेरे शॉप पर पूरा बुलेट सिवान में। धन्यवाद।